नीलम झेलम आइडल पावर सिस्टम है। यहाँ से ये टनल्स के अंदर जाता है। अभी तो ये इन्होंने थोड़ा सा, ये जो पानी आपको नजर आ रहा है, ये तो इन्होंने दरिया के लिए छोड़ा हुआ है। बाकी पानी जो उनसे है वो टनल के थ्रू जाता है। और ये टनल्स जो उनसी हैं, ये 76 क्लास जो जगह मैंने दिखाई थी आपको, वहां से ये वहां तक ये पानी टनल्स में जाता है। ये 30 से 40 किलोमीटर लंबी टनल्स हैं और ये पानी उधर जाता है और वहां से ये जो सा ये इसका अखराज होता है। और वहां पे भी ये पावर हाउस लगा हुआ है इसका। वहां से ये जो सा है ये अखराज होता है इसका। और उधर जाके टनल, उसका टनल हेड है जहाँ से पानी बनता है, बिजली बनती है। और ये बहुत ही खूबसूरत नजर आता है ये। जी बेटा, उस वाले में से ज्यादा प्रेशर आ रहा है, इस वाले में से? वो दोनों में से बराबर ही आ रहा है, ऊपर वाले से ज्यादा आ रहा है ये। लेकिन ये तंग होके बाहर निकल रहा है ना, तो इसलिए ज्यादा इसका वो थ्रस्ट है ये। और ये लेफ्ट साइड पे मुजफ्फराबाद की तरफ जा रहा है ये। बहुत ही खूबसूरत सीन है। ऊपर जाएंगे तो पीछे जो इसका कैचमेंट एरिया है या लेक है या रिजर्वायर है, वो भी आपको नजर आएगा। ये मैं पिछली जो वीडियो थी मेरी, जब हम दीर जा रहे थे तो ये खाना बदोश जा रहे थे, तो मैंने कहा था इन्होंने भी ट्रकों वाला सिस्टम जो सा अपने लिए यूज करना शुरू कर दिया। तो ये भी पैदल चलने के बजाय अपने जो ट्रक है ये इनको भी यूज कर रहे हैं अपनी ट्रांसपोर्टेशन के लिए। तो इनकी मूवमेंट के अंदर भी जिद्दत जो सी है वो आती जा रही है। ये सामने से पानी निकल रहा है, बड़ा खूबसूरत नजर आ रहा है ये। और ऊपर जाए तो वहां से टॉप से बड़ा अच्छा व्यू है इसका। इसकी जो लेक है वो थोड़ा सा आगे है, वो चल के मैं आपको दिखाता हूँ। जहाँ से ये पानी चैनलाइज करके टनल के अंदर भी डालते हैं और फिर वहीं से इसका एक सिस्टम है जो पानी जो है वो इसको दरिया के लिए भी छोड़ता है। ऊपर कोई गांव है, ये लोग जा रहे हैं ऊपर। ये जिस तरह का अभी लूज पत्थर पड़े हुए हैं, तो ये बड़ा डेंजरस होता है। राइडर जो पीछे बाइक के टायर के नीचे से, वो टायर के नीचे से पत्थर जो है वो शूट होके तो जाए, तो वो राइडर्स को बाज दफा उनकी शिन बोन पे, घुटने पे या किसी जगह पे लग सकते हैं। तो बड़ा डेंजरस होता है ये। और ये जो जगह है जहाँ पे ये इन्होंने बंद बनाया है, ये भी एक नेचुरल जगह थी। ये जब भी बंद बनता है तो बड़ा इसका एक नेचुरल प्रोसेस होता है। वो पहाड़ियों की फॉर्मेशन देखते हैं, ये देखें ना, ये जो पहाड़ियां ये काटी हैं, ये पथरीली पहाड़ियां हैं। तो ये जब आप बांध बनाते हैं तो ये पथरीली पहाड़ियों का होना जरूरी है। मट्टी की पहाड़ियां हो तो उसके ऊपर ये बांध नहीं बन सकता, वो कोलैप्स कर सकता है। और ये जो आपको वाटर पाइप नजर आ रही है ये बीच में रेड कलर की, ये बेसिकली इसलिए होती है कि जो कचरा आता है उसको वो ये साइड के ऊपर शिफ्ट करते हैं, ताकि वो कचरा टनल के अंदर ना जाए या दरिया में ना जाए, वरना वो टनल के चौक होने का खतरा होता है। तो इसलिए ये पाइप इन्होंने वो कचरे के को रोकने के लिए बनाई हुई है, लगाई हुई है। वो जो राइट साइड पे आप देख रहे हैं ना, क्योंकि वहां से वो टनल की एंट्री है, वहां से वो कचरा रोकते हैं और फिर वो जो है वो टनल के लिए पानी उधर से वो जाने देते हैं। दूसरी साइड से पानी जो है वो नीचे जाने देते हैं दरिया के लिए। तो पूरा एक सिस्टम बनता है इसका, इस तरह का जो चैनल बनाने के लिए। क्योंकि ये अगर कचरा जाना शुरू कर दे टनल के, तो कुछ अरसे बाद जो टनल है वो जो उनसी है चौक हो जाएगी, या जो उसका एग्जिट पॉइंट है जहां से उसने टरबाइन के ऊपर जाना है, तो वो कचरा जब टरबाइन के ऊपर लगेगा तो टरबाइन को खराब कर देगा। तो ये पूरा एक इन्होंने सिस्टम, इको सिस्टम डिवाइस किया हुआ है कि कचरा ना अंदर जाए उसके।
बनाया हुआ है, बहुत नैरो रोड है यहाँ पे। बहुत सख्त चट्टाने हैं जिसको इन्होंने काटा है। तो वो जो मैं कह रहा था कि जब डैम बनाने के लिए प्री प्री कंडीशन ये है कि आपके जो दाएं बाएं के जो पहाड़ हैं वो सख्त चट्टानों वाले पहाड़ होने चाहिए। मट्टी के पहाड़ हो तो उसमें फिर इतने आसानी के साथ या उस तरीके से वो डैम नहीं बन सकता। और दूसरी कंडीशन इसकी है कि उसका स्पैन नैरो होना चाहिए, बहुत ज्यादा वाइड ना हो। नैरो स्पैन हो तो वो वहां पे उसको इजीली जो है वो कवर कर सकते हैं। दरिया बहुत नीचे चला गया है। ये जी ये बोर्ड लगा हुआ है, जूरा 18 किलोमीटर, कुंडलशाही 26, आठ मकाम 36, केरन 46 किलोमीटर, दवारियां 58, दोतनियाल 68 किलोमीटर, शारदा 95, केल 117, हेलमट 154 और ताव बाटे 159। तो केरन में से 46 निकालें तो तकरीबन हमें 110 किलोमीटर कल सुबह जाना होगा। जी, फोन करो ना उनको। हैं? इंटरनेट खत्म हो गया तो दूसरा सिग्नल भी नहीं आ रहा।